अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं हैदराबाद अलमंज़र पर आया हूं और ये रेनी सीज़न है, बहुत ही इंजॉय हो रहा है और रैन भी हो रही है। अलमंज़र पे आप देखें लोगों को कितना रश है, बहुत ही ज़बरदस्त आला ये जगह है हैदराबाद में घूमने के लिए और बड़ा ही यहाँ पर एंजॉय होता है। अगर आप हैदराबाद के हैं तो आप भी आ सकते हैं। बारिशों के दिनों में बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ा आ रहा है यहाँ पर इधर अलमंज़र में। चलो हम भी विज़िट करते हैं और आप दोस्तों को भी अपने साथ यहाँ पर अलमंज़र की विज़िट शेयर करवाते हैं। थैंक यू।
फ्रेंड्स, ये है इंडस रिवर सिंधु दरिया और अब हम जा रहे हैं। ये इंडस रिवर का जो ब्रिज है, वापसी जाने वाला रास्ता, वो हम लेकर वापस जा रहे हैं। और रात होने वाली है, शाम का टाइम जो है वो ख़त्म हो गया है। बहुत ही हमने एंजॉय किया यहाँ आकर और बहुत ही हमें मज़ा आया। अब मेरी एक रिक्वेस्ट है आप दोस्तों के साथ, जो दोस्त बिल्कुल नए हैं मेरे चैनल पर, उन दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है सबसे पहले वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ जो बेल आइकन के बटन है उसको क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट उन दोस्तों को आसान मिल सके। दोस्तों, इसी के साथ फरमान वाइब्स को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।